वालेकुम। गाड़ी है निसान मोको। इसमें इशू ये आ रहा है, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही, स्टार्ट होती है और बंद हो जाती है। इसका मोबिलाइज़र भी बिलिंग कर रहा है और देखें हल्का सेल्फ लेती है और गाड़ी छोड़ देती है। ये देखें बिल्कुल हल्का सा सेल्फ लेती है, ये सेल्फ लेती है और रुक जाती है। इसमें स्कैनर लगाते हैं फिर देखते हैं। जी इसमें स्कैनर कनेक्ट कर रहे हैं, फिर देखते हैं क्या बता रही है ये देखें स्कैनर लगाया है, ये स्कैनर भी कनेक्ट नहीं कर रही है। आगे चलते हैं, उसके फ्यूज़ वगैरह चेक करते हैं। जी ये देखें इसका ये वाला फ्यूज़ उड़ा हुआ है। फ्यूज़ कुछ इसका है, आपको दिखाते हैं। जी ये इसका ये FI2 का फ्यूज़ है, फ्यूज़ चेंज करते हैं, उसके बाद देखते हैं क्या गाड़ी स्टार्ट हो रही है या नहीं। जी इसका फ्यूज़ चेंज कर दिया है, अंदर चलते हैं फिर आपको दिखाते हैं। ये देखें इसका फ्यूज़ चेंज करने के बाद मोबिलाइज़र की लाइट भी ब्लिंक होना बंद हो गई है और सेल्फ मारते हैं। जी अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी भी हमारी स्टार्ट। जी गाड़ी स्टार्ट होने के बाद इसने अल्हम्दुलिल्लाह हमारा स्कैनर भी उठा लिया है। अब स्कैनर लगा के आपको चेक कराते हैं। जी स्कैनर उठा चुकी है ये। मज़ीद इसका काम करना है, इसमें कोड वगैरह भी आ रहा है। ठीक है, अल्लाह हाफ़िज़।